सो हे गाइस अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो गाइस आप सब लोग को इस नई वीडियो में जो है वो खुशामदीद कहता हूँ। तो गाइस आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि काफ़ी टाइम से जो है वो चैनल पे कोई वीडियो अपलोड नहीं हुई। तो गाइस इसके पीछे जो बिहाइंड रीज़न है वो ये है कि मैं जो है वो घर पे नहीं हूँ, मैं जो है वो बाहर हूँ। तो गाइस मैं जो है वो यहाँ पे रावलपिंडी में आया हुआ था, इस्लामाबाद रावलपिंडी में। तो गाइस यहाँ पे जो है मैंने एक जो है रूम बुक किया हुआ, तो मैं जो है वो यहाँ पे रूम में रह रहा हूँ। तो गाइस आज जो है वो शाम का टाइम हो रहा है और मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए कोई अच्छा सा कंटेंट लेके आऊँ। तो गाइस आप आज की इस शाम जो है वो मैं निकलने वाला हूँ रावलपिंडी में जो है वो स्ट्रीट फूड का जो टूर है तो उस पर निकलने वाला हूँ। तो गाइस आप लोग भी एंजॉय करें वीडियो को, स्ट्रीट फूड को रावलपिंडी का। सो लेट्स गो। तो गाइस इस टाइम पे जो है वो टाइम हो रहा है 6:44 PM। जो जिस जगह पे रह रहा हूँ वहाँ से जो है मैंने वो रिक्शा हायर किया हुआ, तो अभी मैं जा रहा हूँ रिक्शे से। तो इंशाल्लाह 5 मिनट में जो है वो अपने डेस्टिनेशन पे पहुँच जाऊँगा। तो गाइस अभी जो है हम राजा बाज़ार से निकलने वाले थे, लेकिन अभी जो है रास्ते में बहुत ही गंदा ट्रैफिक है, जिसकी वजह से हम लोग जो है वो रास्ते में फंस चुके हैं अभी। तो अभी जो है यहाँ से निकलने का वेट कर रहे हैं कब ये रास्ता खुले और हम लोग जो है वो यहाँ से निकले। ये मैं निकाल रहा हूँ, अभी बीच में सारा आना चाहिए। मैं भी किलो की हम लोग जो है वो आ चुके थे जो है वो दिलदार फिश हाउस पे। तो अभी यहाँ पे हमने जो है वो फ़िश फ्राई करवा ली है, तो अभी वो टेस्ट करके आपको बताते हैं दिलदार फिश हाउस की जो फ़िश है वो कैसी है। सो चले।
गिफ्ट है